हम लोगों ने खोला है टाटा विंगर BS4 है। तो कल हम लोगों ने इसका क्लच उतारा, आप देख सकते हैं फ्राई व्हील इसका। तो ज़्यादा लेट हो गया, शाम हो गई थी, इसकी वजह से हम लोग दिखा नहीं पाए क्लच प्लेट कैसा था कैसा नहीं। वो गाड़ी वाला उठा के लेके गया, तो हमें अभी नया क्लच प्लेट लेके आए। ये देख सकते वैलियो का है, और फ्राई व्हील भी नया डाल दिया, आप देख सकते हैं। और हम लोगों ने पॉलिश की, अपने हाथ से घस दिया इसको। और अभी ये देखो पूरा स्टीयरिंग वगैरह सब। दोस्तों हम लोग मेहनत करके वीडियो बनाते हैं, आप लोग एक सब्सक्राइब नहीं करते, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को।